हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग टू ऑल। वेलकम टू आंसर करफंडा यूट्यूब चैनल रे आपण मानक समस्त स्वागत। आउ देखिनंतु एडा हमरला आरआरबी जोटा कि हमरा रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड जोटा रेलवे के तरफ से जो हमरला देखिनंतु नोटिफिकेशन डी आसी जाईची। तो एडा हमरला एनटीपीसी रो जो हमर आसी जाईची। तो फाइनली जो माने पिला वेटिंग रे थिले तो तांकर माने आसी गलानी डेट टी। तो एडा एनटीपीसी रो जो आसी हमरला नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरीज एनटीपीसी ग्रेजुएट एंड अंडर ग्रेजुएट रो जो हमर आसी। तो यार जो आमरला जो एप्लिकेशन जो स्टेटस एबे वर्तमान जो आमे चेक करि परिबा। तो केबेटु कोन जानि पारिबे। तो देखिनंतु हला हुज एप्लिकेशन रिजेक्टेड। तो जो आमरला एप्लिकेशन स्टेटस टा हमरा चेक करि परिबे 21 सेप्टेम्बर 2020 रु आरंभ होय कि आमरला 30 सेप्टेम्बर 2020 जाय हमर जो स्टार्ट हे जिवो। तो जो माने भी माने एडा करि नांती तो देखिनंतु ए माने चेक करि नेबे जो माने अप्लाई करिसंती एनटीपीसी पय। तो बहुत खुशी रो खबर जोटा कि हमरला डिसेंबर 15 रे ताले माने कंफर्म जो यार जो एग्जाम होबार पूरा मैक्सिमम चांस अछि। तो देखिनंतु ए बडा जदी माने रेलवे रिलेटेड हो किबा जदी एक्स्ट्रा अपडेट जदी चाहिउछंती ताले हम चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर नेबे। आ वर्तमान जो हमरला ओट्रिपलएस जूनियर असिस्टेंट जूनियर क्लर्क जो स्किल टेस्ट चलीची। तो हमर जो चलेबो तार जो हमरला जो एस लेटर राइटिंग रो भी क्लास कोर्स चलीची। तो सेठी जॉइन करि परिबे, किछि असुविधा नै। तो तार जो वर्तमान स्टार्ट हो जाईची। तो जे लेट रे जॉइन करले भी किछि प्रॉब्लम होबनी, आपनको सेट प्रोवाइड कर दिया जिवो। वर्तमान आज ही स्टार्ट है और कंप्यूटर स्किल टेस्ट भी मैंने क्लास कोर्स चली। तो सेठी मध्य जॉइन करि परिबे। तो जदी इन्फॉर्मेशन जदी भल लागुची ताले चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर नेबे। थैंक यू, बाय, हैव ए नाइस डे।